दोस्तों ये मशीन लोड करने का है। टेलर आ गया है, देखिए टेलर है। आप इस वीडियो में देखिए मशीन कैसे टेलर पे लोड हो रहा है। बिना रैंप का लोड होगा मशीन। वीडियो को बने रहिए दोस्तों। बराबर है। हाँ, हट जाओ। बॉकेट रख दिए टेलर पे। अब चैन को उठाएंगे। देखिए मशीन आगे गया। देखिए देखिए टेलर भी उठ गया दोस्तों। हाँ, कितना ऊपर हो गया। कितना डेंजर है देखिए दोस्तों। टेलर देखिए कितना हाइट पे हो गया है। और ये नीचे बॉकेट लगाएंगे, धीरे धीरे उठाएंगे। अब धीरे धीरे पीछे जाएगी मशीन। मशीन थोड़ा सा उधर जाएगा, लेवल में नहीं है। दोस्तों मशीन अब चढ़ गया। थोड़ा ज़्यादा दोस्तों, थोड़ा सा बस हो गया ना।
दोस्तों मशीन चढ़ गई, दूसरी जगह जाएगी मशीन दोस्तों। इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें दोस्तों। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों तो चैनल सब्सक्राइब कर लें। फिर अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।